इस तरह घर गया है कि इसका जीता जागता उदाहरण झारखंड धनबाद के दक्षिणी टुंडू के बनगोरिया पंचायत में देखने को मिला। यहाँ बनगोरिया के एक युवक की शादी बरवा अड्डा के एक गाँव में 30 अप्रैल को हुई थी। 1 मई को दुल्हन ससुराल आई। दुल्हन के साथ माई के पक्ष भी महिला के साथ आई। परंपरा के अनुसार उन्हें ठहरने को भी कहा गया, लेकिन दुल्हन की ननद व नंदोसी ने मजाक में ही बुखार की तरफ इशारा करते हुए कहा कि आपके यहाँ कोरोना है, हम लोग घर जाएंगे। मजाक में कही गई बात से दुल्हन के अंदर डर बैठ गया। संयोग से पति उसका जब कमरे में घुसा तो वो खांस रहा था। दुल्हन ने मौके को देखकर भाई को फोन किया, उसे चुपचाप कार लेकर आने की शपथ भी दी। बहन की बात सुनकर भाई भी पहुंच गया इधर। दुल्हन मौके की ताक में थी और जैसे ही भाई ससुराल के पास पहुंचा तो दुल्हन शौच जाने के बहाने घर से निकल गई। भाई के साथ मायके आ गई। नई नवेली दुल्हन के अचानक गायब होने के बाद पूरे मोहल्ले में हड़कंप मच गया और मध्य रात्रि दुल्हन की खोजबीन हो रही थी। लड़की की ससुराल से फोन आया और बताया कि कोरोना के डर से लड़की मायके आ गई है। इस दौरान दुल्हन के स्वजनों ने खुशनुमा माहौल में पूरी सच्चाई बताई। फिर से दुल्हन को बढ़िया दिन देख के बधाई कराई जाएगी, इसकी जानकारी खुद लड़की के स्वजनों ने दी है।